इस तरह से लेटेंगे और दोनों हाथों को पहले खोलेंगे इस तरह से, ठीक है। हाँ, उसके बाद दोनों पैर मोड़ेंगे, दोनों हाथ सीधे रहेंगे, हाथ सीधे, और इनको एक साइड घुमा देंगे और गर्दन इसकी उल्टा। अगर हमने पैर इस साइड करे हैं तो गर्दन इस साइड करेंगे। 3 सेकंड दबाएंगे, 1 2 3। उसके बाद वैसे ही दूसरी साइड कर लेंगे। हाँ, चेहरा का 1 2 3। इस तरह से 3 बार आपको करना है, ठीक। ये एक हो गया। इस तरह से 2 बार और करेंगे तो ये 3 हो जाएंगे, ठीक। नंबर 2, दोनों पैर खोलेंगे और जो हमारा ये घुटना है इसको एड़ी से मिलाएंगे इस तरह से। 1 2 3, फिर खोल लेंगे, दूसरा मिलाएंगे, 1 2 और 3। 3 बार ही इसको आपको करना है। 2 एक्सरसाइज हो गई, ठीक है। उसके बाद दोनों पैर सीधा करेंगे और दोनों हाथ सीधे करेंगे और इसको पकड़ेंगे दोनों हाथों से। पकड़िए यहाँ पर ये सीधा रहेगा। अब इसको आपको इस कंधे पे खींचना है आराम से, जहाँ तक जाता है। यहाँ तक कोई तकलीफ नहीं आ रही, यहीं तक खींचेंगे और 3 सेकंड दबाएंगे, 1 2 3, छोड़ देंगे, ये पैर सीधा और फिर दूसरा वाला चलेंगे। इसको इस कंधे पे खींचेंगे 3 सेकंड तक, 1 2 3। 3 बार ही आपको करना है। कर लेंगे, एक बार आप रिपीट कर लो, ठीक है। दोनों पैर एक साथ मोड़ेंगे, मोड़ो, ठीक। अब एक साइड में घुमा दो इसी तरह से, बहुत बढ़िया। 1 2 3 सेकंड, गर्दन अपोजिट रहेगी, फिर मोड़कर दूसरी साइड कर लेंगे, 1 2 3। इस तरह से 3 बार। और नंबर 2 में क्या था कि दोनों पैर खोलेंगे और अपने घुटनों को एड़ी से मिलाएंगे, 1 2 3, अगेन 1 2 3। इस तरह से 3 बार। और नंबर 3 में दोनों हाथ सीधे और एक पैर को फोल्ड करेंगे, 3 सेकंड के लिए दबाएंगे, छोड़ देंगे, फिर दूसरा पैर